बोराज तालाब की क्षतिग्रस्त पाल का मरम्मत कार्य का शुभारंभ। विधानसभा अध्यक्ष देवनानी ने किया शुभारंभ कार्य का शिलान्यास। बीते साल अजमेर के बोराज तालाब की पाल टूटने से अजमेर के स्वास्तिक नगर सहित विभिन्न इलाकों में जलभराव से आमजन को भारी समस्या उठानी पड़ी थी, लेकिन इस बार बारिश से पहले ही राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी के निर्देश के चलते बोराज तालाब की क्षतिग्रस्त पाल के मरम्मत का कार्य शुभारंभ हो चुका है। जी को एक्शन साहब से निवेदन है कि मंच पे अपना स्थान करें। अजमेर में जो तेज बरसात हुई, उस बरसात ने अपना भयानक स्वरूप धारण कर लिया, जिसके कारण से ये बोराज तालाब के पाल ये टूटने का पानी विभिन्न कॉलोनियों तक भर गया, जिसमें काफी हानि भी हुई। उसी समय अधिकारियों के साथ मिलकर के तय किया था कि अगली बरसात से पहले हम इस तालाब को पाल को दोबारा बनाएंगे। और आज मुझे प्रसन्नता है कि एडीए की ओर से लगभग 3,32,00,000 रुपए की लागत से ये पाल बनने जा रही है, जिसका भी श्री गणेश किया है। और मैंने इनको स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि बरसात आने से पहले यह पाल बन जानी चाहिए। और पाल बने उसके साथ साथ ये तालाब है, इसमें जहाँ डिसिल्टिंग या मिट्टी का हट सकती है, गांव के सहयोग से उसको भी करें, ताकि आगे जाकर के तालाब यहाँ का एक सौंदर्यीकरण का एक बढ़िया स्पॉट भी बन जाए, जिससे लोग आराम से इसका लाभ भी ले सकें। तो इस दृष्टि से